हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आप लोगों को ऑनलाइन पार्ट टाइम जॉब के बारे में बताएंगे। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। तो चलिए अब हम आप लोगों को बताते हैं ऑनलाइन पार्ट टाइम जॉब के लिए क्या करना होगा। तो चलिए सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र में जाते हैं। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद यहाँ पर हम एक सर्च करेंगे जिसका नाम है gotranscript.com। पर विजिट करने के बाद यहाँ पर हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे और आप साइन अप कर सकते हैं फेसबुक और जीमेल से भी। ठीक है, तो हम यहाँ पर अपना ईमेल आईडी देते हैं। पहले हम आपको साइन अप करना सिखाते हैं, तो चलिए साइन अप पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमें अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड देना होगा दोस्तों। अब हम यहाँ पर अपना पासवर्ड लिखते हैं। चलिए दोस्तों, तो हम यहाँ साइन अप कर चुके हैं। अब हम नीचे जाएंगे, सबसे नीचे। हम इस पर काम करने से पहले हमें इसके लिए अप्लाई करना होता है दोस्तों। तो चलिए हम नीचे फॉर ट्रांसक्रिप्शन पे एक वर्क के नाम का ऑप्शन है, वहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अप्लाई नाउ का क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो मैंने बोला था इस जॉब के लिए 2 टेस्ट पार करने होंगे। तो इसके लिए ये पहले टेस्ट है। तो इस तरह हम इसको फिल किए और देखिए अब ऑडियो टेस्ट आ चुके हैं। दूसरा टेस्ट है। इसको पार करने के लिए दोस्तों हमें सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद हम सर्च बार में ऑटर वॉइस नोटिस पे क्लिक करेंगे। ऑटर वॉइस नोटिस यहाँ पर है तीसरे नंबर पे। हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे। हम पहले ही इंस्टॉल कर रखे हुए हैं दोस्तों, आपके टाइम ज़्यादा नहीं लेने के लिए। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं। दोस्तों हमको इसे पूरा करने के लिए सबसे पहले इसे ऑडियो टेस्ट को डाउनलोड करना होगा। चलिए अब हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। तो चलिए हम जिस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किए थे वहीं पर चलते हैं और यहाँ पर आने के बाद हमें यहाँ पर करंट ट्रांसक्रिप्शन टेस्ट MP3 दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद इस पर जो भी ऑडियो है वो सभी हमारा लिखा हुआ आ जाएगा। तो दोस्तों अब हम इसको ट्रिपल डॉट द्वारा एक्सपोर्ट पे जाएंगे और इसको कंफर्म कर लेंगे। सॉरी
और उसको कॉपी टू क्लिपबोर्ड कर लेंगे। फिर हम अपने मोबाइल के नोट्स पे जाएंगे, वहाँ पर प्लस की साइन दिखाई दे रहा होगा और वहाँ पर पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद दोस्तों नीचे वालों को उड़ा देंगे, डिलीट करेंगे इसको। फिर ये सब जो दिखाई दे रहा है इस तरह सबको उड़ा देंगे। उड़ा देने के बाद दोस्तों इसे कॉपी करके चलिए दोस्तों, तो हम इस सबको डिलीट कर चुके हैं। तो अब हम इस सबको इसको डाउन कर देंगे और इसको कॉपी कर लेंगे। धीरे करके जो पूरे पूरे कॉपी कर लेंगे दोस्तों। इसको कॉपी कर रहे हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको अब हम कॉपी कर लेते हैं और अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाकर जहाँ हमें टेस्ट करना था दोस्तों, अब वहाँ पर हम कॉपी कर लेते हैं दोस्तों। चलो दोस्तों पेस्ट कर चुके हैं और अब इसे दोस्तों हम सेंड कर देंगे, जिससे हमें मैसेज आएंगे 30 दिनों के अंदर कि हमने पास किया या फेल। दोस्तों आप टेंशन नहीं लीजिए, जिस तरह हम बताएं आप उस तरह कीजिए, आप 100% पास होंगे। तो चलिए दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों।